हाय, आई एम अस्कार। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम रिव्यू करने वाले एम्ब्राने टाइप सी केबल। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। फास्ट डाटा ट्रांसफर, 5000 प्लस ब्रेन लाइफ पैन, चार्ज सिंस डाटा, टाइप सी कनेक्टर, करंट अप टू 2.4 एम्पियर, डाटा ट्रांसफर स्पीड अप टू 480 Mbps, USB इंटरफेस 2.0, capable for all devices with टाइप सी पोर्ट। केबल की क्वालिटी अच्छी है। केबल हर डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाता है। केबल ब्लैक और वाइट कलर में अवेलेबल है और सबसे मेन बात, ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। प्लग इन के लिए थोड़ी हार्ड है, इसे आपको यूज करते वक्त ध्यान रखना होगा। इस टाइप सी केबल की प्राइस वेबसाइट के ऊपर 249 है, लेकिन लोकल स्टोर में आपको 180 में मिल जाएंगी। इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आपको अगर परचेस करने हो तो आप वहां से जाकर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।